तुम अपना ये गुस्सा त्याग क्यों नहीं देते? मेरे बाप का कोई अपमान कर दे और मैं बर्दाश्त कर लूं, ये मुझसे कभी नहीं होगा रेखा। मेरा दिल उनके प्यार के लिए कितना तरसता रहता है, और ये भी गवारा नहीं कर सकता कि मेरी मौजूदगी में मेरे पापा के खिलाफ कोई भी एक लफ्ज कह दे। उस साले घनश्याम कुत्ते कमीने के बच्चे ने जो भी मेरे पापा के खिलाफ कहा ना, तो सुनकर मैं चुप रह जाता तो मुझे अपने आप से नफरत होने लगती। मेरा मन मुझे दिन रात धुतकारता रहता। मैं अपने गुस्से को नहीं त्याग सकता तो क्या हुआ? अगर तुम्हारा मन मुझसे फिर गया है तो तुम मुझे त्याग सकती हो, समझी? मेरे दुखों को कोई नहीं समझता।